गुड मॉर्निंग वन एंड ऑल। आज मैं आपसे खांसी के बारे में थोड़ी सी बात करूंगा। अक्सर लोग आके कंप्लेंट करते हैं कि उनको जब भी खांसी होती है तो वो ठीक नहीं होती है, या फिर उन्हें बार बार खांसी होती रहती है, और जब भी खांसी होती है तो लंबे समय तक टिकी रहती है। चाहे वो दवाई लें चाहे ना लें, उनकी खांसी नहीं जाती है। अक्सर लोग कहते हैं कि मेरे को खांसी हुई थी, मैंने एंटीबायोटिक ली, एंटी कोल्ड ली, खांसी का सिरप भी लिया, कई सिरप पी लिया, लेकिन खांसी नहीं जा रही है। तो क्या कारण होता है खांसी के ठीक ना होने का, या खांसी बार बार हो जाने का, या फिर खांसी के लंबे समय तक टिके रहने का? इन लोगों की अगर हिस्ट्री ली जाए तो ज़्यादातर केसेस में मरीज या तो ओवरवेट मिलते हैं, या फिर उन्हें एलर्जी की शिकायत होती है, या फिर उन्हें एसिडिटी की शिकायत पाई जाती है। इन लोगों में सबसे ज़्यादा एसिडिटी के कारण खांसी लंबे समय तक बनी रहती है, क्योंकि एसिडिटी एक ऐसी कंडीशन है जिसको कि ज़्यादातर लोग अवॉइड करते हैं या सोचते हैं एसिडिटी तो होती रहती है, इसमें क्या दिक्कत है। लेकिन ये एसिडिटी है जिसके कारण उनकी खांसी लंबे समय तक टिकी रहती है। तो अगर पेशेंट को ठीक होना है तो उसको एंटासिड ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, एसिडिटी को कंट्रोल करना पड़ेगा, जिसके लिए रेगुलर डाइट में और लाइफस्टाइल में चेंजेस लाने बहुत ज़रूरी हैं। क्योंकि अभी तो दवाई से इस बार वो ठीक हो जाएंगे, लेकिन दोबारा से जब खांसी होगी फिर से उनको वही चीज़ें लेनी पड़ेंगी, और बार बार खांसी ना हो या लंबे समय तक ना टिके, इसके लिए एसिडिटी को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए पेशेंट को खान पान में सुधार करना चाहिए, जैसे कि तला हुआ, मिर्च मसाला, चिकनाई वाली चीज़ें नहीं खानी चाहिए या कम खानी चाहिए। लंबे समय तक खाली पेट नहीं रहना चाहिए। ओवर ईटिंग या फास्टिंग से बचना चाहिए। रात को खाना खाने के तुरंत बाद या दिन में भी खाने के तुरंत बाद नहीं सोना चाहिए। फ्रूट्स और सैलड्स लेने चाहिए। जूस नहीं लेना चाहिए। नारियल पानी इसमें बहुत अच्छा रहता है। इसके अलावा एक्सरसाइज, वॉक इसको दूर करने में मदद करती है। धन्यवाद।